गाइस गाड़ी देखो, पुराने ज़माने की गाड़ी, कितना अच्छा लग रहा है ये स्टैचू। गाइस हम मोटल जा रहे हैं आज, हमारा सामान रह गया था थोड़ा सा, जल्दबाजी के चक्कर में पूजा का सामान रह गया था। हमारी मैम लेके आई थी, रितु मैम, मिठाई का डब्बा और माला वाला लाई थी, तो वो ऑफिस में ही भूल गए। हमें लगा कि वहाँ पे मेट्रो में हम भूल गए। मैम क्या हो गया मैम, कितनी देर से खड़े हो आप? ज़्यादा देर हो गई आना तक। अच्छा, और भाई मम्मा कहाँ है तुम्हारी? लेने गई है वो प्रसाद। बहुत ज़्यादा लेट हो चुके हैं हम लोग, 50 घंटे आने का। टीकू मैम का आ जाएंगे तो फिर जाएंगे। सर भी गुस्सा कर रहे थे काफ़ी ज़्यादा कि लेट हो गए हो आप लोग, आ नहीं रहे हो। क्या बोले, अब आएंगी, आने वाली हैं, पूछने वाली है, अभी दिखाएंगे मैम आएंगे। बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब हो गया, 1 घंटे से बैठे हैं मेट्रो स्टेशन पे रजौरी गार्डन। बहुत टाइम हो गया भाई, खड़े खड़े पैर भी दर्द हो गए। मैम कैसे, मैम का लुक कैसा लग रहा है? बहुत प्यारी लगी, प्यारी। इंडियन आउटफिट। मैंने बैंगल्स भी पहने हैं। ये देखो मैम के बैंगल्स कितने प्यारे हैं, कश्मीरी चूड़ी। हाँ भी जो चल रहे थे ट्रेंडिंग में, मुझे अच्छी लगी इस आउटफिट पे तो। हाँ अच्छी लग रही है बहुत ज़्यादा। और भाई दिखाओ। आपने क्या पहना है? देखो आप भी देखो, ये देखो इस लड़के को, ये भी अच्छा लग रहा है, हीरो लग रहा है एकदम। मेरा आउटफिट हवा चल रही है, मैम के बाल उड़ रहे हैं। पागल हो रहे हैं खड़े होके, ये सारा मेकअप उतर गया है। और सही में मूड भी उतर गया थोड़ा सा। तुम आउट कर लो, इससे हो जाएगी का। और है मैं कितनी मोटी आ रही हूँ। मैडम मुझे भी दिखाओ। ओहो तुम नहीं अरे आओगे फोन यार, गिर जाएगा मेरा बेटो, फोन हुआ गिर। है। बाबू ऐसा हाथ मत लटका, फोन गिर जाएगा। हाँ तो रुक तो सही, रुक तो। इसको देखो, इसको बिल्कुल भी सब्र नहीं है गाइस, बिल्कुल भी सब्र नहीं है। आ जल्दी आ बा। ये हम दोनों का आउटफिट, कितने मोटे लग रहे हैं मेरी थाई। इनको देखो कितना लेट आ रही हैं ये। चल अंदर। उधर अरे हम आ चुके हैं अपनी मंजिल पर। हम उतरे हैं बुराड़ी, उतरे ना बुराड़ी उतरे हैं, तो मैम आ चुके हैं। मैम की हालत देखो, सारा तो सीधी गाय गली में लेट हो जाएंगे, आधा घंटा लेट करा। बहुत वेट करा है हमने इनका। व्यू देखो गाइस, गाड़ी भी वहाँ गाड़ी होता है। चलते हैं। अब सर का वेट करना पड़ेगा, वहाँ पे सर नीचे खड़े हुए हैं हमारे लिए गाड़ी लेके, नई वाली गाड़ी जो ली थी हमने। कैसा लग रहा है मैम आज? अच्छा तो बहुत लग रहा है, पर जो हुआ है उसके लिए बहुत बुरा लग रहा है। कोई बात नहीं, देखते हैं आगे क्या होता है, मज़ा आता है नहीं आता है। आज का दिन अच्छा जाए हमारा। धूप बहुत हो रही है बाहर, मेरा तो मन भी नहीं कर रहा है जाने का, बट सर खड़े हुए हैं बाहर गाड़ी लेके, इसलिए हम लोग जा रहे हैं। धूप देखो आप, कितनी तेज़ धूप हो रही है। सर आ गए होंगे। बहुत तेज़ धूप हो रही है, बहुत तेज़। चलो सर, सर खड़े हैं हमारे, ये खड़ी हमारी गाड़ी और ये हमारे सर। सबका होलिया, सबका मूड खराब हो रखा है अभी। चलते हैं गाड़ी में। बैठो। हो चुके हैं अब वहाँ पे आपका सब हो जाएगा। मेरे नाल यारी
पूजा की तैयारी कर रही हैं। ये देखो, ये मिठाई है, ये हमारी गाड़ी है। अभी पूजा वूजा नहीं हुई है इसकी, पूजा करेंगे हम, स्वास्तिक बनाएंगे। आज वो चावल निकालो, चावल चावल निकालो, हाँ रोली चावल निकालो, तो वाइपर चलेगा तो खराब हो जाएगा सारा। चलो ठीक है, हालत देखो। स्वास्तिक बनाओ, आप पूजा करो। चलो फिर। नहीं बेटा, गाड़ी का लुक अच्छा लग रहा है। हो गया मैम? नहीं अभी गाड़ी चालू करके नीचे गए ना। अच्छा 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 अच्छा, ज़्यादा आगे तो नहीं आएंगे ना? हर महादेव। गाड़ी की पूजा हो गई गाइस, हमारी फाइनली हो चुकी है गाड़ी की पूजा। अच्छा दे दो, मिठाई लगा दो, मिठाई लगा दो। हमारी बस जी की गाइस पूजा हो चुकी है, खत्म हो चुकी है पूजा। आप कहाँ जा रहे हैं? कहीं जा रहे हैं? अच्छा पूजा पूजा कर रहे, पूजा कर रहे।
हटियो बाबू हटियो। मेरे मुंह में मार दिया। अब मैंने चला लिया गाड़ी। गाड़ी आ जाएगी चलाना, फिर मैम के साथ जाया करेंगे हम घूमने। फिर सर नहीं आएंगे घूमने और सर को छोड़ के अकेले अकेले निकल जाया करेंगे हम लोग। मैम को आ जाएगी तो अभी टाइम लगेगा थोड़ा गाइस, पर आ जाएगी मैम फाइनली गाइस ब्लॉक से ब्लॉक टकरा गए। गाइस मंदिर के अंदर एंट्री कर लिया, बहुत तेज धूप हो रही है। चलो हाथ धो लो। हमारी बहू नहीं नवीली बहू। हाँ हाथ धो ले। अरे पहले तो सैंडल लेंगे ना। तो गाइस दर्शन करने जा रहे हैं, अभी चप्पल उप्पल उतारेंगे। हाँ ये तो है, हाथ भी लगाना है ना मैम, सही बोल। चलो वो इन्हीं साइड में रख रहे हैं, अभी जमा थोड़ी कर रहे हैं। शूज निकालो इधर। पैर चल रहे हैं गाइस, इतनी गर्मी क्यों है। शाम को खुलेगा ना। हाँ शाम को मकड़े को मिलो। कर लिया आपने हमारे साथ। थोड़ा सा सामान ले रहे हैं हम, और थोड़ा सा बांटने के लिए मैम ले रहे हैं, अभी बांटेंगे लोगों को। सर ले रहे हैं वहाँ पे सामान, फ्रूटी। गर्मी बहुत हो रही है ना गाइस, इसलिए फ्रूटी ले रहे हैं। बहुत गर्मी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है। तो फिर भी बाबा के दर्शन करने के आगे दर्शन करने कुछ सामान हम सोचे कि प्रसाद अपनी खुशी से बाहर से अंदर तो नहीं जा पाए, बट कोई बात नहीं, बाहर से बंद है क्योंकि कल मंगलवार है, आज बंद है। कल मंगलवार है, कल यहाँ पर बहुत ज़्यादा रहे हैं अभी सामान ले रहे हैं। आ रहा है हमारा सामान। बता मारेंगे जाना पर ले लो पहले, ले लो आराम से लो, आराम से लो। चलो चलो भगत को बात में दिक्कत होती है, आराम से ले लो, कोई दिक्कत नहीं, सब मिल जाएगा। आराम से छाव में बैठ के बात करो। गरीब को भी दे दो, गरीब को दे दो। बहुत गर्मी हो रही है गाइस। खत्म हो चुका है डब्बा। चलो हो चुका है, मंदिर का भी बंद था, दर्शन नहीं कर पाए, पर अच्छा है, सही है। चलो अब चलते हैं, देखो कहाँ जाते हैं। चलो मनु। ये बेटा रखो सुंदर। चलते हैं बाहर। भरनी पूरी गाइस हम आ चुके हैं मन्नत हवेली चुके मुड़थल आ गए मुड़थल। बहुत खुशी हो रही है गाइस, मन्नत हवेली को देखकर। मैं पहली बार आई हूँ यहाँ पे, मैं पहले कभी नहीं आई।
मैं भी फर्स्ट टाइम आई हूँ इधर। मैंने बस ज्यादा नहीं, हाँ। 10-15 बार खाना खाया है। ज्यादा नहीं, 10-15 वाले। नानू ऑटो बेटा। मेरा नन्ना, मेरा नन्ना, खाना लाला। ये तो भाई अब उसने मेरे को बता दिया, मैंने अब तुम कभी नहीं कहीं नहीं जाओगी गाड़ी में इनके साथ। चलो जी। गाइस, बहुत बूंदी धूप लग रही है। चलो किधर कोई किधर जा रहा है, कोई किधर जा रहा है। सबने अपने रास्ते बांट लिए गाइस, बहुत तेज धूप हो रही है। मैम जा रही है एकदम दुल्हन बन के। गर्मी लग रही है ना भाई। आज सूरज साथू इनके ससुर है ना, इसलिए उनसे मुंह लग रही है। बिल्कुल बिल्कुल। हम बचते हुए जा रहे हैं धूप से। ये देखो गाइस, मन था बेबी, कितना प्यारा लग्जरी में अच्छा लग रहा है, आलीशान। ये देखो सुंदर लगता होगा रात में, तो हम तो दिन में आए हैं। मैं फर्स्ट टाइम आई हूँ यहाँ पे। एंटर कर चुके हैं गाइस अंदर। क्या लग्जरी है। ये ले लो। ये देखो परात इतनी हैवी है ना कि उठ भी नहीं रही है भाई, ये बहुत बड़ी बड़ी है। इनको भूख लग रही है तो फटाफट ये डाल रहे और खा रहे। तो अब हम भी खाना खाते हैं। डालो। कैसा खाना? मजा आ रहा है? कितना भूख लग रही है? सर आपको? वो कह रहे कुछ मत देखो, बस खाओ। मैं कंडीशन में नहीं हूँ बात करने की। कंडीशन में नहीं है बात करने की। खाना हो चुका है फिनिश। होगा तो पता लग जाएगा। उसे क्या हो गया? क्या हो गया? होगा पता लग जाएगा बना पे। खाना खा चुके हैं। सर पेट भर गया? बिल्कुल। मजा आ गया खाने में? खट्टा खाने का मन करे ना तो समझना हो गया। खा चुके खाना, सब खा लिया, खाना खत्म हो गया। खाना बढ़िया, मजा आ गया, पेट भर चुका। इनका भी खाना चल रहा है। खाना क्या कर रहे हो? चलो गाइस, पहुंच चुके हैं हम अमृत सुखदेव मूर्थल के पराठे खाने। मैंने तो कभी खाए नहीं है। मैं यहाँ आई नहीं हूँ कभी। वनिता मैडम और ये टेस्ट करने आए हैं कैसे हैं। पहली बार आए हैं भाई हम। मैं तो पहली बार आई हूँ। मैं तो दूसरी बार आया हूँ। आप दूसरी बार आए हो? मैं फर्स्ट टाइम। पहली बार आए हैं गाइस, देखते हैं कैसे पराठे होते हैं। बहुत सुना है इसके बारे में कि अमृत यहाँ पे अच्छे पराठे मिलते हैं। देखते हैं टेस्ट करके कैसे होता है। हम दो जेंजी जा रहे हैं खाने। जेंजी कॉकरोच पार्टी जिंदाबाद। चलो गाइस, चलते हैं अब खाने पराठे यहाँ पे। और गाइस देखो, चलो भाई, चलो चलो, ज़्यादा नहीं रुकना। चलो नजर कलर मैम की नजर। पानी आ गया।
तो देख रहे कितनी भीड़ है मैम। सही में है ना, ये खाली। अच्छा गाइस, जगह नहीं है बिल्कुल भी, आप देख सकते हो यहाँ पे बिल्कुल भी जगह नहीं है, पूरा भरा पड़ा है यहाँ पे। यहाँ भी मिट्टी रख रखी है मैम के लिए सब चीज़ें रखी है, सब जगह मैम के लिए सब। मैम के इन दोनों मैम के गॉसिप चल रहे थे, तो सुन लो क्या कह रहे हैं, क्या कहना चाह रहे हो मैम? मैं ये जानना चाहती हूँ, लोग कैसे एक दिन में 2-2 लंच कर सकते हैं 2-2 जगह पर? हम कर सकते हैं एक जगह पे 2 लंच। क्यों नहीं कर सकते? एक दिन में कर सकते हैं। आधा कर लिया, आधा यहाँ पे कर लेंगे ना। यहाँ पे जब आए हैं फर्स्ट टाइम तो टेस्ट करना पड़ता है। Yes. क्या लाल आजमा, ये लाल आजमा, लाली का पेट खाली है आपका? नहीं, खाली तो नहीं है, आधा भरा है। आपका? भरा हुआ है पेट, बस थोड़ा सा टेस्ट करने कैसा होता है यहाँ पे। हाँ, मेरे को भी टेस्ट करना है। है ना, हम लोग हाँ, मुरथल के पराठे खाते हुए मैडम जी, फर्स्ट टाइम है जिंदगी में मुरथल। और 2 हो रहे हैं हमारे साथ, ये देखो टूट पड़ गए, आते टूट पड़े। खाना हो चुका है हमारा। शकल खा दिखाती है, लेकिन यहाँ दिखाना चाहिए शकल। गाइस, खाना हो चुका है हमारा, रिव्यू लेते हैं कैसा है। कैसा? बहुत बढ़िया था। खत्म हो गया। कोल्ड ड्रिंक थी मैम। सर कैसा लगा? चाय नहीं पीती, नींद आ गई। मैम की चाय बची है, मैम की फेवरेट चाय पी रही है मैम। लेके चाय पी रही है मैम। चाय अच्छी थी, और ये तो पूरे दिन से गेम में लगा पड़ा। बहुत अच्छा लगा यहाँ पे। बहुत अच्छा था यहाँ पे, अच्छा लगा। फर्स्ट टाइम आई थी, बहुत बढ़िया था। गाइस, हमारा हो चुका है खाना, अब रिव्यू लेते हैं कैसे